अपन एक भानू शको कि आज हा बंद साधून समाज देखील मुंबई बंद करू शकते आणि आज जर तुम्ही दिवसभर जर बघितलं असाल महाराष्ट्रामध्ये तर जवळजवळ महाराष्ट्र आज बंद आहे आपण मुंबई पुरतं मर्यादित बोलते वेळी तमाम माझ्या मराठा बांधवांना माझ्या मुंबईमध्ये राहणाऱ्या सर्व भाऊ बहिणींना आमच्या इतर समाजातील भाऊ बहिणींना देखील आज मी धन्यवाद देतो की ज्या प्रकारे आज सर्वजण रस्त्यावरती उतरले मराठा समाजाचा झालेला जो अपमान होता मराठा समाजावरती झालेला जो दोन वर्षामधला अन्याय होता त्या अन्यायावरती देखील जेव्हा मुकमोर्चे काढले गेले तेव्हा समाज आमच्याबरोबर होता सर्व समाज आमच्याबरोबर होता त्या समाजाच्या जीवावरतीच आम्ही एवढे मोठे मुकमोर्चे काढू शकलो सरकारने गेले दोन वर्ष केलेली आमची पिळवणूक फसवणूक आणि नैराश्य गेमध्ये जात असलेला मराठा क्रांती मोर्चातला प्रत्येक सदस्य आज पुन्हा एकदा उठला आणि आता मुक नाही आता ठोक मोर्चे करायचे ईदपर्यंत पोचला आत्मबलिदान करण्यापर्यंत लोक पोचली आणि ह्याचं कुठेतरी मनाला ला लागणार एक गोष्ट या महाराष्ट्रामध्ये झाली की या पुरोगामी महाराष्ट्राचं आता होतंय तरी काय आज मला तुमच्या सर्व मीडियाचा फार आभार मानावे लागेल की एवढ्या चांगल्या पद्धतीने तुम्ही आमची बाजू मांडतात कारण आम्ही मुखमोर्चे काढलेले शांतप्रिय लोक आहोत मराठे आहोत रक्षण करणारे लोक आहोत आम्हाला आज तुम्ही या सरकारने आज आमच्या हातामध्ये दगड दिलाय काठ्या दिल्या आहेत आणि आज सरकारच आम्हाला जा सांगते आहे की जर तुम्हाला न्याय पाहिजे असेल तर हा दगड मार ह्या काट्यांनी मार तर तुम्हाला न्याय मिळेल आणि आज हा समाज त्यांनी रस्त्यावरती उतरवला एवढी घृणास्पद गोष्ट या महाराष्ट्रामध्ये झाली गेले आठवडाभर आमची काय मनस्थिती आहे ती, ती आम्ही तुमच्या समोर सांगू शकत नाही दोन वर्ष काम केल्यानंतर जर हे पदरी पडत असेल तर याच्या मोठी शोकांतिका आज नाही मी आता एवढंच घेऊन इथे थांबतो आज मुंबईचे तुमचे सर्वांचे धन्यवाद आज हा मोर्चा सफल करण्यामध्ये तुम्ही लोकांनी जो हातभार दिलात आणि ज्या शांततेने मुंबईमध्ये आज मोर्चा आपला आज बंद झाला काही लोकांना थोडा त्रास झाला असेल त्यांची आम्ही क्षमा मागतो पण अशा गोष्टींचं सरकारनी दखल द्यावी आणि हा क्रांती मोर्चा मुंबई बंद जो आज आम्ही हाक दिलेली होती ती आम्ही स्थगित करतो धन्यवाद मुंबईतला मुंबई मुंबई पुढचा संपला मुंबई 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 बंद मुंबई के अंदर हम लोगों ने जो बंद का ऐलान किया था वो हम लोग अभी वापस ले रहे हैं हमें इस सक्सेस के अंदर आप लोगों का जो साथ मिला इसके लिए आपका धन्यवाद पुलिस प्रशासन का भी हम लोग धन्यवाद देते हैं उन्होंने भी हमें बहुत अच्छी मदद की हेल्प की हमारे कार्यकर्ताओं को अच्छा गाइडलाइंस किया और पूरे मुंबई के समाज का हम लोग आभार मानते हैं कि मुंबई के समाज ने हमें जो आज साथ दी है वो तो उसके बारे में हम उनका बहुत बड़ा आभार मानते हैं शुक्रगुजार है ये सिर्फ मुंबई के लिए सीमित है मुंबई का ऐलान था मुंबई ने पीछे ले लिया हम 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 थाना ने मुंबई से भी अभी अनुरोध कर रहे हैं आपके माध्यम से अभी बात करेंगे हम उनसे उनसे भी बात करेंगे और उनको भी कहेंगे कि आज अच्छी तरह से आपने भी साथ दिया है तो आप जल्द से जल्द ताकि जो जनजीवन है जो लोगों को घर अभी वापसी का जो टाइम हुआ है ऑफिस खत्म होने के बाद में तो उनको आसानी से घर पे जाए इसके लिए वो वो दोनों भी जो छोटे सिटीज है वो हमारी मदद करें और आ, सबसे सहकार्य करें धन्यवाद तो नहीं अभी उनसे बात करेंगे बात करेंगे, बात ना, करेंगे, बात करेंगे, करेंगे।, बात करेंगे अभी उनकी मनस्थिति उनकी मानसिकता क्या है यहाँ से तो अभी हम लोग नहीं बता पाते हैं जब तक उनसे बात नहीं करेंगे तब तक तो कुछ होगा so नहीं एक आज आप लोग घरवा जाएंगे तो उन्हें तकलीफ होगी ये नहीं नहीं हम लोग ऐलान करेंगे कि जो लोग काम पे गए हैं उनको वापस आने के लिए रास्ता दो रास्ता बना ऐसा हम लोग तो ऐलान तो करेंगे ना सहीक so, जब ये पूरा प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ था तभी ये वाली बात कही गई थी पूरा तो भूचा होगा शांति हमें हमें यही शक है इसके लिए हम लोगों ने अभी हमारी जो मुंबई की कोर कमेटी थी हम लोगों ने इसके ऊपर एक विचार किया और हमें ऐसा लग रहा है कि इसके पीछे कोई राजनीति चाल तो नहीं है, है कोई, कोई, कोई यहाँ पे आंदोलन कोशिश तो नहीं कर रहा है ना हमारे पास अगर देखेंगे तो जो जो पॉकेट्स में हम लोग ने शुरू से किया है वहाँ तक कोई भी प्रॉब्लम नहीं है कुछ जगह पे घटना हमें भी अभी तक पता चले है, लेकिन उसका हम पूरी तरह से जानकारी नहीं जो जो जगह पर हम लोगों ने आपको बताई थी जहाँ जहाँ पर हम आंदोलन कर रहे थे वहाँ पर ऐसी कोई घटना नहीं हुई है लेकिन जो जगह नहीं बताई गई थी क्या या हमें भी पता नहीं थी जहाँ जहाँ पर ऐसे ऐसे आंदोलन हो रहे हैं वहाँ पर ये सब घटनाएं हो रही है इसके लिए हमें शक है इसके लिए हम लोग उसकी जा जानकारी करेंगे नाही अजून तरी आपण काय त्याच्यावरती बोलू शकत नाही कारण त्याच्यावरती भाष्य करणं चुकीचं दिसेल आम्ही त्याच्यावरती माहिती घेऊ कारण अजून हे सर्व चालू आहेत आता आपण शांतपणे पहिल्यांदा मुंबई सुरळीत करूया थोड्या वेळामध्ये त्याच्यानंतर मग आम्ही एक तासाभरा आम्ही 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 एक तास दीड तासांनी पुन्हा आम्ही एक प्रेस नोट वगैरे काढू त्याच्यावरती एक तासभर एक आम्हाला वेळ द्या आम्हाला त्याच्यावरती बसू जैसे ना आपका कर रहे हैं अलग अलग वर्ग खड़े हम एक नए भारत की बात करते हैं तो कैसे हम नया भारत के बयान बनाएंगे जब अलग अलग समाज के लोगों को अलग अलग क्या उस चीज पे बात करना पसंद कि नहीं उस चीज़ के ऊपर जो आप मुझे मालूम है हम लोग ने सुबह में भी बात करी कर कि आप समान नागरिक कायदा की बात कर रहे हैं समान नागरिक कायदा के ऊपर अगर बात करना है तो प्लेटफॉर्म ही अलग होना चाहिए आरक्षण का प्लेटफॉर्म नहीं होना चाहिए तभी कोई आरक्षण नहीं होना चाहिए तभी हम लोग समान नागरिक कायदा की बात कर सकते हैं सीधी सी बात है अगर समान नागरिक कायदा ये तो सब चाहेंगे कि समान नागरिक कायदा हो गरीब और जाति के ऊपर आज की तारीख में 2020 में वगैरह ये सब चीज़ नहीं होनी चाहिए जातीयता बढ़ती है उससे हम हमें उसे भी इतना कोई खास ये नहीं है लेकिन समान नागरिक कायदा होता है तो वो अच्छी बात है पर क्या कोई सरकार चाहेगी या कोई ये पार्टी चाहेंगे उनकी इच्छा शक्ति बहुत इंपॉर्टेंट है इसमें और उसके लिए प्लेटफॉर्म वैसा होना चाहिए तो उसमें से बातचीत हो सकती है नहीं तो यहाँ पे हम लोग आरक्षण की बात करें और वहां पे न्यूज एक लगेगी ये समान नागरिक कायदा मांग तो ऐसे नहीं होगा नहीं सरकार आपको सर ऐसा है कि आपको जो सरकार ने बताया उतना ही मालूम है ना लेकिन जो प्रैक्टिकल है वो हम लोग कल से बता रहे हैं चीज़ें सिर्फ आरक्षण के तक सीमित थी तो हम लोग नहीं बात करते हैं ना सर अगर हमारा मुद्दा आरक्षण अपना हाईकोर्ट में है तो उसी और अगर हाँ आप बोल रहे हैं कि आयोग का निर्णय अभी दो तीन महीने में आ जाएगा तो इतनी घाई सेवेंटी टू थाउजेंड जो जॉब्स है उसको निकालने में आप इतनी जल्दबाजी क्यों कर रहे हैं आप उसको वो हमारा मराठा आरक्षण का निकाल आने के बाद में भी तो आप कर सकते हैं नहीं सरकार ने आम का बोला आम संगा तुम्हारे सर्वे मध्यम भूमिका स्पष्ट के लिए की आमचं मागणं काय आहे आम्ही काय मागितलंय पुन्हा पुन्हा आम्ही त्यांना तेच सांगितलं आम्ही <णगेगारी> काय मागतोय केलं आमची मीटिंग होऊन आज आता आम्ही अव्हेलेबल आहोत